today that you're not mine to keep. तीस दिन रह गए तो ऐसा लग रहा है शादी आ गई है ना। हाँ। और जब स्पेशली वो कार्ड के ऊपर नाम लिखा हुआ था ना, तो इससे शादी हो रही है। I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl. Beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. But darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark. तो जब हम एक दूसरे से बात करने के लिए हमें कहा गया कि घर वालों ने बोला कि बात करो एक दूसरे से जैसे भी। जब मैं बैठी हुई थी, हम बातें कर रहे थे, स्टार्टिंग में काफी नर्वसनेस थी। धीरे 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 करके जब समझ में आने लगा कि हम काफ़ी सिमिलर हैं, तो फिर थोड़ा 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 अच्छा लगने लगा। एक डेढ़ घंटा बात करते रहे, पता नहीं लगा टाइम कब कैसे निकल गया, मतलब पता नहीं लगा। और घर वाले आए पूछने तो कहते कि बताओ डेढ़ घंटा हो गया, क्या बात हो गई। तो मैंने कहा पता नहीं लगा टाइम का, तो मतलब अच्छा है, गुड। जब हम फर्स्ट टाइम डेट पे गए थे तब मैंने भी यही सोचा था कि हम 5-7 मिनट 10 मिनट मैक्सिमम मिलेंगे, उसके बाद मैं बाय करके मैं निकल जाऊंगी। बट विपुल के साथ टाइम कहाँ निकल जाता है पता नहीं चलता। ऐसा लगा ही नहीं कि मैं किसी अननोन पर्सन से या एक पहली बार किसी से मिल रहा हूँ, ऐसा लगा कि शायद मिला हुआ हूँ पहले कभी। तो ऐसी एक फेमिलियर सी और मतलब बहुत अच्छी फीलिंग थी, वो जो भी थी, इट वॉज़ वेरी गुड। So at that time only I decided yes, she is the only one. सच पूछो तो मन को छूने लगते हैं ये, बड़े अच्छे लगते हैं। अरमानों में रवानियां पहली दफा, हो गया बेगाना मैं होश से पहली दफा, प्यार को पहचाना एहसास है ये नया। सुना है ये रस्म वफा है, जो दिल पे नशा है वो पहली दफा है। सुना कई बार टाइम का कुछ टाइम पता नहीं लगता कहाँ निकल गया, जैसे अगर दिन में मिले हैं तो शाम हो जाती है, पता नहीं लगता। और घर से फोन आता है कि कितने बजे आना है, तो पता लगता है इतना टाइम हो भी गया, सारा दिन हो गया मिलते हमें, मिल रहे हैं हम। इट्स गुड, आई थिंक इट इज़ दी बेस्ट फीलिंग मेरे को अभी तक लाइफ में जो मैंने की है। बट आई नो व्हाट आई वांट,
और मुझे क्या मिल रहा है, एंड आई एम रियली वेरी हैप्पी. मतलब मेरे को ऐसे लग रहा है मुझे दोनों हाथों से ऊपर वाले ने दे दिया जो मांगा भी नहीं था. आई एम रियली हैप्पी. कभी दर्द सी कभी जर्द सी जिंदगी बेनाम थी, कहीं चाहते हुई मेहरबान हाथ बढ़ के थामती. एक वो नजर एक वो निगाह रूह में शामिल इस तरह पा लिया है ठिकाना बाहों की है पना. सुना है सुना